जो कॉमनली फ्लड्स के टाइम पे, पानी के टाइम पे जो बीमारियां आती हैं, वो आने के काफ़ी ज़्यादा आशंका है इन गाँवों में। एक्चुअली शुगर की प्रॉब्लम नहीं आ रही, प्रॉब्लम आ रही है यूटीआई, यूटीआई की प्रॉब्लम है। यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन, जो गंदे पानी से प्रॉब्लम आ रही है, ये फीमेल्स में ही है या मेल्स में भी है? बोथ इन मेल्स एंड फीमेल्स। क्यों? जैसे पानी नीचे जाएगा, पानी खड़ेगा, मच्छर उत्पन्न होंगे, गंदा पानी आएगा, उससे लेप्टोस्पायरोसिस, स्क्रब टाइफस की बीमारियां, जो चूहे भागते हैं, मच्छर आते हैं, डेंगू जैसी बीमारी, और ज़्यादा पानी खड़ने की वजह से स्किन की इन्फेक्शंस, फंगल इन्फेक्शंस, वो काफ़ी फैलने के चांसेस होते हैं। वो बाढ़ का सेकंड फेज होता है, जब पानी नीचे जाता है अगले महीना, 1.5 महीना, 2 महीने तक, क्योंकि भारतवर्ष में वैसे ही बहुत ज़्यादा इन्फेक्शंस है, तो आने वाले टाइम में ये वाली इन्फेक्शन का फैलने का बहुत आशंका है। इसलिए हम लोगों को जागरूक भी कर रहे हैं साथ साथ। क्या आप क्या जागरूकता कर रहे हैं, क्या उनको? जो हम जागरूक कर रहे हैं कि सबसे बेसिक जो चीज़ है कि जो खाने वाली चीज़ें हैं, ठीक है ना, उसको पूरा पका के खाएं। स्पेसिफिकली पानी, पानी बिल्कुल भी टैप वाटर, अभी तो ये भी एडवाइजेबल है कि उसके जो हमारे आरओज होते हैं वो वाला पानी भी अवॉइड ही करें, रादर बॉइल्ड वाटर भी।